और आ गए हम आज भी इस नए वीडियो के साथ और एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। SB20 हेलमेट पे तो इतना बड़ा चिन कर्टेन आता ही नहीं है या फिर छोटा चिन कर्टेन है और वो चाहते हैं कि हमारे हेलमेट में बड़ा चिन कर्टेन हो। गाइस वो मैंने खुद से लगाया है। एंड के अंदर काफी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग चीज है सभी लोगों के लिए और उन पे स्क्रैचेस वगैरह ना पड़े। सो हे गाइस व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। और आ गए हम आज भी इस नए वीडियो के साथ और एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आप सभी लोगों के लिए। काफी लोगों ने मुझे कमेंट किया कि SB20 हेलमेट के अंदर ये चिन कर्टेन तो आता ही नहीं है, इतना बड़ा चिन कर्टेन आपने कैसे लगा रखा है। तो गाइस उन सभी लोगों के लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ और जिन जिन लोगों के हेलमेट में चिन कर्टेन नहीं है या फिर छोटा चिन कर्टेन है और वो चाहते हैं कि हमारे हेलमेट में बड़ा चिन कर्टेन हो, उन लोगों के लिए मैं वीडियो लेके आया हूँ। और वीडियो के एंड के अंदर काफी ज्यादा एक इंटरेस्टिंग चीज है आप लोग सभी लोगों के लिए जो भी अपना हेलमेट कैरी करना चाहते हैं इजीली और उन पे स्क्रैचेस वगैरह ना पड़े, उनके लिए एक चीज है बिल्कुल वीडियो के एंड में। तो काफी लोगों ने मुझे कमेंट किया कि गाइस आपके हेलमेट पे इतना बड़ा चिन कर्टेन कैसे है, SB20 हेलमेट पे तो इतना बड़ा चिन कर्टेन आता ही नहीं है। तो गाइस वो मैंने खुद से लगाया, मैंने बाहर से कहीं से लगवाया नहीं है, मैंने खुद से बनाया, मैंने खुद से लगवाया। एक पीस ऑफ नेट मैंने बाहर से खरीदा है, बस उसको मैंने लगाया, जो कि आपको नॉर्मली किसी बैग की शॉप पे या फिर नॉर्मली जहाँ बैग वैग बनते हो वहां पर आपको 50-60 रुपए का मिल जाएगा और आप उसको कट करके खुद से लगा सकते हैं। तो गाइस मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने वो कैसे लगा रखा है। अब मैंने ऑलरेडी फिट कर रखा है, उसको चिपका रखा है, तो मैं उसको निकालूंगा तो नहीं, बट मैं खोल के दिखा दूंगा कि मैंने वो कैसे फिट करा है सारा और कहाँ का मैंने प्लेस कर रखा है। तो गाइस इससे आपकी हेल्प हो पाएगी, अपने हेलमेट पे चिन कर्टेन लगा सकते हैं। तो गाइस काफी सारे हेलमेट में चिन कर्टेन नहीं आता और तो चिन कर्टेन आते हैं वो हेलमेट थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं, जो भी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते या फिर जिनका बजट कम है हेलमेट लेने का पर उनको भी चिन कर्टेन चाहिए अपने हेलमेट के अंदर। तो गाइस उनके लिए वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और जिनके हेलमेट में छोटा चिन कर्टेन है और उनको बड़ा चिन कर्टेन लगाना है एक एक्सपेंसिव हेलमेट की तरह, तो उन लोगों के लिए भी वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइस 2 मिनट लगे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें सारे फ्रेंड्स के अंदर। और गाइस जो वीडियो पर प्यार दिखा रहे हैं उसके लिए थैंक यू सो मच, आपको दिल से लोग सब्सक्राइब करें चैनल, मेरे व्यूज अच्छे आ रहे हैं तो गाइस आपको दिल से शुक्रिया। आपको दिखाता हूँ कि जो नॉर्मल SB20 हेलमेट में जो चिन कर्टेन आता है उसकी फोटो मैं लगा दूंगा यहाँ पर कि कैसा चिन कर्टेन होता है। वो ज्यादा बड़ा नहीं, छोटा सा चिन कर्टेन होता है और जो मैंने अपने हेलमेट में चिन कर्टेन लगा रखा है वो कैसे पूरा आधा फेस कवर करता है मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस ये मेरा हेलमेट है, बाकी आप सबने देख ही रखा है काफी सारी वीडियोस के अंदर। और ये देखो गाइस जो चिन कर्टेन में लगा रखा है वो कुछ ऐसा टाइप का दिखता है, आप देख सकते हैं कैमरे के अंदर। और ये चिन कर्टेन काफी बड़ा है तो ये यहाँ तक फेस को कवर कर लेता है, तो जिससे क्या होता है विंड नॉइज बहुत ही कम अंदर आती है, मतलब ना के बराबर अंदर आती है। और आपकी जो ऑडियो क्वालिटी है मोटो ब्लॉकर जैसा है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाती है और काफी ज्यादा बढ़ जाती है। बाकी मैंने AGV का स्टिकर लगाया ऊपर, कमेंट करके बताना गाइस कैसा लग रहा है। मेरे को तो काफी अच्छा लग रहा है और ग्राफिक्स लगाने के बाद ये हेलमेट काफी ज्यादा और अट्रैक्टिव हो गया है। तो कमेंट करके बताना अब कैसा लग रहा है हेलमेट और मेरे ग्राफिक्स कैसे लग रहे हैं आपके हेलमेट के ऊपर। तो गाइस आपसे एक बात और करनी थी, जिन लोगों ने चिन माउंट लगा रखा है अपने SB20 हेलमेट पे, आपने देखा होगा वो काफी ज्यादा मूव करता है और मेरा काफी ज्यादा स्टडी है मूव नहीं करता। ऐसा क्यों? क्योंकि मैंने ना अपना चिन माउंट ऐसे काट रखा है, तो काटने से क्या होता है ये बिल्कुल परफेक्टली फिट हो जाता है। और दूसरा मैंने इसके अंदर 3mm की डबल साइडेड टेप लगा रखी है। तो गाइस आप भी अपने हेलमेट के अंदर 3mm की डबल साइडेड टेप लगाना, वो आपको दिखा दूंगा कि कौन सी टेप होती है, मैं आपको आगे वीडियो के अंदर दिखाऊंगा। जब मैं आपको खोल के दिखाऊंगा ना तब मैं आपको वीडियो को दिखाऊंगा आपको उसके अंदर। और बाकी कैसा लग रहा है हेलमेट में कमेंट सेक्शन में बता देना। मेरा वीडियो बनाने का पर्पस ये है कि जो भी लोगों का बजट नहीं है एक्सपेंसिव हेलमेट खरीदने के लिए और जिन लोगों के हेलमेट में छोटा चिन कर्टेन आता है वो कैसे अपने हेलमेट के अंदर चिन कर्टेन लगाएं, तो ये वीडियो काफी यूजफुल और हेल्पफुल होने वाली है इन सभी लोगों के लिए। तो वीडियो में बने रहे एंड तक और मैं दिखाता हूँ कैमरे में चल के मैं कैसे चिन कर्टेन लगा रखा है। तो गाइस चलते हैं। सो यस गाइस हम स्टार्ट करते हैं इसको कि मैंने कैसे इसके अंदर चिन कर्टेन लगा रखा है। तो अभी गाइस देख सकते हैं, आपको अच्छे से दिख रहा होगा ये चिन कर्टेन कितना बड़ा है और मैंने इसको कैसे फिक्स कर रखा है, मैं आपको दिखाऊंगा पूरी वीडियो के अंदर अभी आगे जाके आपको। बाकी मैंने इसके अंदर से कनेक्टर हटा दिया है, लीड में से कनेक्टर। तो गाइज ये कनेक्टर बहुत जरूरी है अगर आपको आईफोन से मोटो व्लॉगिंग करनी है या फिर आपको व्लॉगिंग भी करनी है, आपको एक्सटर्नल माइक को इस्तेमाल करना है, तो ये कनेक्टर बहुत जरूरी है। देख लें गाइज इसको, आप 900 रुपये का मिलता है कनेक्टर, एप्पल स्टोर से खरीदे, 1 साल की वारंटी भी इस कनेक्टर की। तो ये काफ़ी ज़्यादा जरूरी है, इसको हम प्यार से साइड में रख देते हैं। मैं आपको 3mm टेप की बात बता रहा था, वो 3mm की टेप ये है गाइज, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने यूज़ तो कर रखी, मैंने खोल के दिखाए थे। तो गाइज ये कुछ ऐसी दिखती है, इस टाइप की आती है, रोल आता है पूरे का पूरा। तो ये काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, अगर आपको किसी चीज़ को डबल साइड चिपकाना है तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। नॉर्मल जो डबल साइड टेप आती है वो इतनी यूज़फुल नहीं होती है, वो छूट जाती है। तो गाइस इसका इस्तेमाल करें, ये 3mm की टेप है, ठीक है। मैं आपको पहले ब्रीफ बता देता हूँ कि मैंने कौन सा इसमें ये जो कर्टेन है क्या चीज़ है, कौन सा नेट है, क्या इस्तेमाल कर रखा है। इस टाइप कुछ मटीरियल है, आप इसमें देख सकते हैं ये मटीरियल मैंने इस्तेमाल करा है। ये थोड़ा देखो आप इसका वेट देखो कि कितना मोटा है ये और ये कैसा दिखता है इसका, ऐसा ये पूरा नेट टाइप का है और ये फ्लेक्सिबल भी है, ये खिंच भी सकता है। तो गाइस ये मैंने इसे इस्तेमाल करा है क्योंकि इसके अंदर हवा भी पास होती रहेगी, बिल्कुल ज़्यादा सफोकेशन भी नहीं होगी
और दूसरा ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड है, फटता भी नहीं है। देखो आप ऐसे ट्राई कर सकते हैं, बिल्कुल हार्ड है, कुछ ऐसा नहीं, ये नहीं है कि 2-3 बार आप मुंह से बाहर निकालेंगे अंदर डालेंगे तो फट जाएगा, कुछ नहीं होगा गाइस। देखो बिल्कुल हार्ड है ये। तो ये काफ़ी ज़्यादा, ये आपको मिल जाएगा नॉर्मली किसी बैग की शॉप पे 50 रुपीज़ का, आपको दे देंगे। आपको ज़्यादा बड़ा नहीं चाहिए, मुश्किल से इतना बड़ा पीस काट लिया ना आप, और उसको फिर कट करके इसके अंदर पेस्ट कर देना। मैं आपको दिखाऊंगा मैंने कैसे पेस्ट कर रखा है अंदर। टेस्टर की जरूरत पड़ेगी इसको खोलने के लिए, क्योंकि इसके अंदर आपको दिखाता हूँ स्क्रूज होते हैं। एक स्क्रू ये रहा, ठीक है, एक स्क्रू यहाँ पर ये रहा, और दो स्क्रू ये रहे, और एक स्क्रू यहाँ ये रहा। तो गाइस हमें ये पहले खोलने पड़ेंगे, तो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ कि उसके बाद मैं दिखाता हूँ मैंने चिन कर्टेन इसके अंदर ये कैसे लगा रखा है। तो गाइस मैं सारे स्क्रू खोल लेता हूँ, देन मैं आपसे मिलता हूँ आगे, ठीक है। तो गाइस निकालने में इजी पड़े इसलिए मैंने इसका वाइज़र हटा लिया था, और इसमें ऐसे कुछ 5 स्क्रू निकलते हैं, जो कि मैंने आपको दिखा दिए कहाँ से निकलते हैं। जो आगे का चिन पैड है वो खुल गया है, तो हम उसको निकाल के दिखाता हूँ मैंने कैसे फिक्स कर रखा है आपको। ये SB20 हेलमेट के अंदर मैंने आपको बताया था, अगर आपको चिन पैड लगाना है, ये माउंट लगाना है, तो आपको ये निकालना पड़ेगा, काटने पड़ेंगे दोनों। तो मैंने काट रखे हैं, आप देख सकते हो। और ये 3M टेप से चिपका हुआ है, तो देखो गाइस ये कहीं नहीं जा रहा, और देखो कितना अभी भी स्टडी है, कुछ नहीं हो रहा उसको। तो इसको हम यहाँ से निकाल लेते हैं, दोनों स्ट्रैप्स को बाहर निकाल लेते हैं यहाँ से, खोल लिए दोनों की दोनों। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने कैसे लगा रखा है। मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ आपको। मैंने यहाँ थोड़ा पीछे करा और ये बाहर आ गया। तो अब गाइस थोड़ा सा खोलना बंद करना थोड़ा मुश्किल है, तो आप एक बार ही अपना ऐसा फिक्स बनाएं कि दोबारा ये इसको खोलना ना पड़े। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने कैसे लगा रखा है। मैंने कहा था ना इसके अंदर एक और चिन कर्टेन है, देखो गाइस ये रहा चिन कर्टेन। वो इसको मैंने हटाया नहीं है, जो ओरिजिनल चिन कर्टेन आता है वो है। इसके ऊपर मैंने चिन कर्टेन को ऐसे लगा दिया, और ये गाइस चिन कर्टेन की मैंने वी टाइप में शेप लाइक मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने काट के रख रखा था। आपको कुछ इस टाइप में काटना है इसको, देखो ये इस टाइप का ही है ना, आपको इस टाइप का कुछ काटना है। आपको थोड़ी राउंड शेप रखनी है यहाँ पे उसकी। तो इस टाइप से ऐसे करके यहाँ पर ये आ जाए, आपको बड़ा पीस लेना है, काटना है। और फिर मैंने इसको साइड में ऐसे मोल्ड कर करके यहाँ पर फेविक्विक लगा दी, और यहाँ पर भी फेविक्विक लगा दी, और उसके बाद मैंने ऊपर से टेप लगा दी कि ये छोटे ना बिल्कुल भी बाहर ना है। तो यहाँ पर स्क्रूज लगे हुए थे ना, यहाँ एक स्क्रू था, यहाँ एक स्क्रू था, और यहाँ भी स्क्रू लगे हुए हैं, तो ये बाहर नहीं आता है, फिक्स हो जाता है बढ़िया। मैंने यहाँ पर एक होल भी कर रखा है, जो चिन माउंट है उसको स्ट्रैप डालने के लिए मैंने होल कर रखा है। और इसके मैं यहाँ साइडों से निकाल देता हूँ, इस साइड से और इस साइड से, जिससे क्या होता है ये चिन कर्टेन काटने की जरूरत नहीं पड़ी, और ये भी यूज़ हो पा रहा है और ये भी यूज़ हो पा रहा है। इस टाइप का दिखता है कुछ अंदर से मेरा चिन कर्टेन जो मैंने बना के लगाया है। और आप भी ये लोग बना सकते हैं, कुछ नहीं करना, आपको ऐसा लेना है, एक टाइप से आपको डबल फोल्ड करवा देना है, उसको फोल्ड करके सिलाई करवा देनी है, जैसे मैंने यहाँ सिलाई करवा रखी है। और फिर उसके बाद आपको सीधा उसके ऊपर लगाना है, आपको यहाँ पर इसको अंदर से चिपकाना है यहाँ पर फेविक्विक से, और देन उस पर टेप लगा देनी है, जिससे क्या होगा ये फिर कभी खुलेगा नहीं, और जब आपके हेलमेट में लग जाएगा तो फिर ये प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। और गाइस ये देखो यहाँ पर जो सिल्वर जो वेंट आता है सिल्वर सा, वहाँ पर भी मैंने ये ऐसा जो चिन कर्टेन जो ये नेट है मैंने यहाँ पर भी लगा दिया कि हवा अंदर कम फ्लो हो, हवा आए पर इतनी स्पीड से ना आए कि वो डिस्ट्रैक्शन करे वीडियो के अंदर। तो मैंने यहाँ पर लगा दिया, और देखो गाइस यहाँ पर भी थोड़े से होल थे, इस तरफ और इस तरफ मैंने यहाँ पर भी लगा दिया, ऑडियो क्वालिटी ख़राब ना हो और ये प्रॉब्लम ना क्रिएट करे। तो गाइस मैं इसको वापस फटाफट से लगा देता हूँ, देन आपसे मिलते हैं आगे। और आपने देख ही लिया, अब आपको लास्ट जो इंटरेस्टिंग चीज़ थी वीडियो के अंदर जो मैं आपको बता रहा था, हेलमेट यूज़र्स हैं उनके लिए यूज़फुल होने वाली है, तो मैं उनको दिखा देता हूँ। बाकी पहले इसको लगाते हैं फिर देन मिलते हैं आपसे। गाइस तो आपको बंद करके दिखाता हूँ कि ये कैसे बंद होगा और कैसे ईजिली यहाँ पर लग पाएगा, ताकि आपके हेल्प पाए, आपको ज़्यादा बड़े एफर्ट्स डालने पड़े, आपको ईजिली आपकी हेल्प हो जाए और आप बंद कर सको उसको। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे बंद होगा ये, ठीक है। और आपको ये उल्टा करके ये जो पार्ट है ये अंदर की तरफ जाएगा, इसको हल्का सा मोड़ के हल्का सा से मोड़ लेना, इसे अंदर डाल देना, जिससे क्या होगा ईजिली अंदर चला जाएगा। अब गाइस यहाँ थोड़ा डिफ़िकल्ट टास्क क्या है कि आपको सही से एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी कि ये बिल्कुल सही जगह फिट हुआ नहीं हुआ, तो वरना ये हल्का फुल्का ऐसी ऊपर नीचे होता रहेगा। तो गाइस आपको हल्की से पहले इसको फिट कर लेना, देख लेना चारों तरफ से ला के, हाँ भाई अब ये फिट है ना बढ़िया। उसके बाद आप इसमें स्क्रू टाइट करना, क्योंकि कभी कभी क्या होता है हल्का सा आगे पीछे हो जाता है ना, तो हमें बाद में प्रॉब्लम होती है। अब देखो मैंने गाइस देख लिया ये ऐसे फिट, ऐसे बिल्कुल सही लगता है ऐसे करके। तो मैं इसको अब एक बार इसका एक जो मिडल का स्क्रू है वो लगा दूंगा, जो कि कहाँ लगता है, जो कि यहाँ लगता है अंदर की तरफ, इधर लगता है यहाँ पर। तो गाइस मैं उस स्क्रू को लगा दूंगा यहाँ पर, और देन आपको मैं वो करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो गाइस हमने बीच का स्क्रू अच्छे से फिट कर लिया है, जो कि ये रहा। हाँ ये स्क्रू में अच्छे से फिट कर लिया, जो कि अगर इसको आप फिट कर लेंगे ना पहले, तो ये ऑटोमेटिक सारा सेट हो जाएगा और ईजिली फिट हो जाएगा। और मैं आपको दिखाता हूँ सामने से ये कैसा रहेगा कि आपको अंदाज़ा हो जाए कि इस टाइप से ये जब बंद होगा
तो ये ऐसा दिखेगा, तो इजीली आप लोग भी इसको बंद कर पाएँ। इतना ये बाहर रहेगा, यहाँ से इतना पोर्शन ये सारा बाहर रहेगा और यहाँ से बिल्कुल एकदम स्ट्रेट फ्लैट रहेगा अंदर, तो आपको ईजी पड़ जाएगा कि आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं होगी इसको खोलने और बंद करने में, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, अब मैंने बंद कर दिया अपना हेलमेट। काफ़ी मशक्कत लगी इसको बंद करने में, तो गाइस सोच समझ के मतलब एक बार आप परफेक्टली फिट कर देना कि आपको बार बार खोलने की जरूरत ना पड़े इसको, या फिर एडजस्टमेंट करने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि काफ़ी टाइम लगता है इसे खोलने और बंद करने में। इस टाइप का कुछ इसके अंदर जो मैंने बताया था आपको कि कर्टेन लगाया वो, तो इस तरह का कुछ प्रोडक्ट है जो मैंने इसके अंदर लगाया, और बहुत ही इजीली आप अपनी पूरी जो विंड नॉइस को कैंसिल कर सकते हो। मतलब काफ़ी हद तक कैंसिल हो जाएगी, और जो आपकी ऑडियो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। तो गाइज अब मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ लास्ट जो चीज़ लोगों को बताने वाला था कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है सभी हेलमेट यूजर्स के लिए, जो भी हेलमेट यूज करते हैं अपने हेलमेट को स्क्रैच से बचाने के लिए, डस्ट से बचाने के लिए। एक प्रोडक्ट है जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, जो आपके हेलमेट यूज कर सकते हैं, और जो एक्सपेंसिव हेलमेट आते हैं उनके साथ आते हैं। तो मैंने इसके लिए भी खरीदा है, आपने लास्ट वीडियो में देख लिया होगा, बाकी आपको एक बार दिखा देता हूँ। सो गाइस जो प्रोडक्ट है वो मेरे पास है, ये SB20 का, जो आप उसे कैरी बैग कह सकते हैं, या फिर इसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो बैग कह सकते हैं। ये देखो SB20, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। जो अंदर से इसका जो मटेरियल है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है कि जो हेलमेट पे स्क्रैचेस नहीं पड़ेंगे आपके बिल्कुल भी, और डस्ट नहीं आएगी अंदर, और पीछे से कुछ ऐसा दिखता है और आगे से कुछ आपका ये SB20 हेलमेट का साइन है, और आप इसको टाइट कर सकते हो ऐसे करके। तो इससे ये होगा कि गाइस आप बिल्कुल हेलमेट को कवर कर लोगे, यहाँ से डस्ट नहीं जाएगी और आपका हेलमेट इसके अंदर सिक्योर रहेगा। मैं आपको अगर बंद करके दिखाता हूँ उसके अंदर हेलमेट को। बाकी जिन लोगों के पास भी चिन माउंट लगा रखा है वो थोड़ा देखें, क्योंकि चिन माउंट कैसे अच्छे से एडजस्ट नहीं हो पाता अंदर, तो थोड़ा आप उसको एडजस्ट कर लें, थोड़ा साइड वाइड करके, जैसे मैं एडजस्ट करता हूँ आपको दिखाता हूँ। मैं इसको पूरा अंदर डालता नहीं हूँ, मैं इसको हल्का सा साइड में रखता हूँ। तो उससे क्या होता है कि एक तरफ मैंने ये डाल दिया साइड में इस तरफ, और यहाँ से मैंने फ्रंट का पोर्शन, ये वाला फ्रंट का पार्ट यहाँ से साइड से ले लिया मैंने। तो इस साइड से मैंने यहाँ से ये डाला, और देन मैंने जो साइड वाला पोर्शन है इस तरफ रख लिया। तो कुछ इस टाइप से मैं इसको यहाँ पर ऐसे इस टाइप से मैं इसको अंदर डाल लेता हूँ ऐसे करके, और फिर उसके बाद मैं इसको यहाँ से ये दोनों पोर्शन पकड़ के टाइट कर देता हूँ, जिससे क्या होता है कि फिर ये बिल्कुल ही सिक्योर हो जाता है, और यहाँ से कोई भी डस्ट वस्ट अंदर नहीं आएगी, और ये बिल्कुल ऐसे पैक हो सकता है, और आप उसके बाद उसको उठा के अपने घर में आप कहीं भी रख सकते हैं, जिससे क्या होगा प्रोटेक्टेड रहेगा, और जो डस्ट वगैरह इस पर हेलमेट भी लगेगी और स्क्रैचेस वगैरह भी नहीं आएंगे। तो ये बहुत अच्छा है यूज़ में, और आप लोग भी इसे खरीद सकते हैं। मैंने इसको ऑफलाइन मार्केट से खरीदा है, ये मुझे 200 रुपीज़ का पड़ा है, और ऑनलाइन आप देख सकते हैं कैरी बैग कितने का आता है अपना हेलमेट रखने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए। बाकी अब मैं चाहूँगा कि आप ऑफलाइन स्टोर पे जाएं और आप उस पर चेक करें। ये SB20 के लिए बना हुआ है, आप उस पर लोगो देख सकते हैं, SB20 का लोगो है इसके ऊपर। तो इस टाइप का कुछ ये प्रोडक्ट दिखता है, और काफ़ी ज़्यादा भाई यूज़फुल है, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल और इफेक्टिव है। तो आप भी अपने हेलमेट के लिए खरीदें, जिससे क्या होगा आपकी, ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हेलमेट्स के साथ आते हैं, तो आप भी अपने हेलमेट के लिए खरीदें और इसको उसमें रखें। तो अभी मैं इसको निकाल के रख दिया, बाय द वे मैं इसको लगा दूंगा इसके अंदर और रख दूंगा। तो गाइस कैसी लगी मेरी वीडियो, तो 2 मिनट लगे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और अच्छे अच्छे कमेंट करें गाइस, ऐसे ही प्यार बनाए रखें गाइस। आप सपोर्ट दिखा रहे हैं मेरे को और चैनल सब्सक्राइब करें, लोग अच्छे व्यूज आ रहे हैं, उसके लिए दिल से शुक्रिया आप सभी लोगों को। और मैं चाहता हूँ गाइस ऐसे जल्दी जल्दी आप सपोर्ट करो, हम जल्दी जल्दी ग्रो करेंगे, ऑडियंस को और ज़्यादा बढ़ाएंगे, और अच्छे यूजफुल वीडियो और अच्छे अच्छे कंटेंट लेकर आएंगे आपके लिए। तो गाइस इसके बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, टाटा बाय बाय। गाइस एक बात और, जो मेरा डेली व्लॉगिंग का 1 मंथ का चैलेंज है, अब मेरे को वो स्टार्ट करना चाहिए या फिर क्या करना चाहिए, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना गाइस। मैं कमेंट का वेट करूंगा, और ऐसे अच्छे अच्छे कमेंट करने के लिए गाइस थैंक यू सो मच। काफ़ी लोग मुझे कह भी रहे हैं कि आप अपना डेली जो व्लॉगिंग चैलेंज है 1 मंथ का, आप उसको स्टार्ट कीजिए। इससे क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा नए लोग हमसे कनेक्ट होंगे और अच्छी रीच आएगी। तो इसलिए मैं सोच रहा हूँ, मैं भी वो सोच रहा हूँ कि मैं अपना जो 1 मंथ का व्लॉगिंग जो चैलेंज है उसको स्टार्ट कर दूँ। तो गाइस डू लेट मी ऑन द कमेंट सेक्शन के मुझे वो स्टार्ट करना चाहिए या फिर क्या करना चाहिए। आपके कमेंट का वेट करूंगा, और गाइस प्यारे प्यारे कमेंट करने के लिए थैंक यू सो मच। पूरी वीडियो देखने के लिए भी बाय बाय।